तो फिर से स्वागत है मेरे YouTube चैनल टेक खॉटी में। और हमेशा की तरह बढ़ते हैं आज को वीडियो की तरफ और देखते हैं टेक्नोलॉजी से रिलेटेड क्या क्या न्यूज़ निकल के आता है। वन, तो पहला न्यूज़ निकल कर रहा है जोमेटो की तरफ से। तो अभी जो दो कंट्री के बीच में क्राइसिस चल रहा है तो उसके वजह से जोमेटो जो इंडियन बेस्ड ऐप था तो उसमें अलीबाबा जो चाइना का अमेजोन है तो उसका 14.7% का स्टेक है। तो उसके वजह से जो जोमेटो का जो एम्प्लॉयज था कोलकाता से, उन लोग ने अपना जो जोमेटो का टी शर्ट था यानी जिसमें जोमेटो का ब्रांडिंग होता था बंद करके प्रोटेस्ट किया है। तो प्रोटेस्ट का जो कारण है ये है कि अलीबाबा जो चाइना से रिलेटेड है तो वो जोमेटो से अपना प्रॉफिट कमा रहा है। और कुछ लोग का ये भी कहना है कि दे विल स्टार्व टू डेथ बट दे विल नॉट वर्क फॉर द कंपनी दैट हैव इन्वेस्टमेंट फ्रॉम चाइना। तो ये है उन लोग का कहना, बट जोमेटो की तरफ से इसके रिलेटेड कोई रिप्लाई नहीं है। तो देखते हैं इसके रिलेटेड और क्या न्यूज निकल कर था। अब आप लोग बोलोगे कि ये टेक्नोलॉजी से रिलेटेड न्यूज कैसे हो रहा है, तो जोमेटो से रिलेटेड न्यूज है ना। टू, अगला न्यूज निकल के आया रियलमी की तरफ से। तो रियलमी X3 सुपर जूम और रियलमी X3 जो रिसेंटली लॉन्च हुआ था रियलमी की तरफ से, तो उसमें और एक OTA अपडेट आना स्टार्ट हो गया जो ऑलमोस्ट 200 MB का अपडेट होगा। इसमें स्पेसिफिकली जून 2020 का सिक्योरिटी पैच का अपडेट आया है। तो अगर आप लोग को नहीं मिला और ऑब्वियस कुछ दिनों पहले लॉन्च हुआ तो ज्यादा दिन के पास नहीं है, तो आप लोग को अगर अपडेट नहीं मिला है तो आप लोग मैनुअली जाके चेक कर सकते हो सेटिंग्स में जाके। तो अब जिन लोगों के पास नहीं है उन लोग खरीदोगे तो अपडेट कर लेना। नंबर 3, थर्ड न्यूज निकल के आ रहा है आईफोन की तरफ से। तो आईफोन SE जो 2020 में कुछ दिनों पहले लॉन्च हुआ था तो उसके कैमरा के रिलेटेड न्यूज है। तो उसका कैमरा का टेस्टिंग हुआ DxO मार्क की तरफ से। तो DxO मार्क तो पता ही है आप लोग को, तो उन लोग की तरफ से टेस्टिंग आया। तो टेस्टिंग में जो पॉइंट निकल के आ रहा है वो है जो रियर कैमरा है उसका पॉइंट निकल के आ रहा है 101 और जो सेल्फी कैमरा है मतलब फ्रंट कैमरा उसमें पॉइंट निकल कर रहा है 84। और अगर स्पेसिफिकली बात करें इन लोग का डिटेल्स के बारे में तो जो गूगल पिक्सल 3 है वो ऑलमोस्ट कम्पीट कर रहा है गूगल पिक्सल 3 के साथ। और अगर सिंपल लैंग्वेज में बात करें तो इसका अगर आप लोग जूम करके फोटो लेते हो तो डिटेल्स बहुत ज्यादा कम है। सेल्फी कैमरा से फोटोज लेते हो तो डिटेल्स बहुत कम है, चाहे वो कोई भी कंडीशन में ले लो, ब्राइट डार्क, तो उसमें डिटेल्स बहुत ज्यादा कम है। तो यही था आईफोन SE की तरफ से न्यूज। 4, अगला न्यूज भी आईफोन की तरफ से। आईफोन 12 जो 2020 में लॉन्च होने का बात है वो तो ऑलरेडी डिले हो गया, तो डिले हो गया तो हो गया। तो इसी आईफोन 12 के रिलेटेड न्यूज है। तो इसका जो रिटेल बॉक्स होगा उसमें आप लोग को चार्जिंग एडेप्टर नहीं मिलने वाला है, आप लोग को चार्जिंग एडेप्टर भी खरीदना पड़ेगा। आईफोन 12 जो कि मान के चलो अभी 1 लाख के आसपास आएगा तो उसमें एक चार्जिंग एडेप्टर भी नहीं होगा। तो मतलब ये नहीं कि आप लोग दूसरा चार्जिंग एडेप्टर से यूज कर सकते हो। आप लोग के पास अगर USB टाइप C वाला एडेप्टर रहता है तो तभी काम करेगा। USB टाइप C पोर्ट वाला एडेप्टर भी अगर नहीं रहता है तो आप लोग को खरीदना पड़ेगा। और अगर जो एडेप्टर नॉर्मली आता है जो आईफोन की तरफ से उसका अगर प्राइस का बात करें, जो 18 वाट का एडेप्टर है उसका प्राइस है ऑलमोस्ट $29 यानी कि करीब करीब 2100 रुपीज। और जो 5 वाट का नॉर्मल चार्जर है वो $19 का है, करीब करीब 1500 का प्राइस में। तो यही था इसके रिलेटेड न्यूज। तो अगर आप लोग आईफोन 12 खरीदने का प्लानिंग कर रहे हो तो अडेप्टर भी खरीदना पड़ेगा अगर ये न्यूज सही है तो। सब लीक्ड है अभी भी। 5, अगला न्यूज है गूगल की तरफ से। गूगल की तरफ से एक फोन को स्पॉट किया गया है जिसका मॉडल नंबर बताया जा रहा है कि G025, मतलब G फॉर गोट, G025। तो जो पिक्सल 4 था उसका जो मॉडल नंबर था G0 मतलब गोट G020। तो जो G025 है तो माना जा रहा है कि ये गूगल पिक्सल का 4a होगा। और अगर प्राइस का बात करें तो मतलब ऐसे कुछ स्पेसिफिकेशन नहीं निकल के आया, कुछ भी स्पेसिफिकेशन नहीं दिख रहा है। तो अगर प्राइस का बात करें तो जो 64 GB वाला वेरिएंट होगा वो $299 का होगा, करीब करीब 22,500 ऐसा हो रहा है। और अगर 128 GB वाला मॉडल का बात करें तो $349 निकल के आ रहा है, करीब करीब 22,500। तो यही था गूगल की तरफ से न्यूज, और कुछ न्यूज अभी के लिए अवेलेबल नहीं है। तो बस और क्या, मिलेंगे फिर कल और एक वीडियो में।